which originated from the Greeks, traveled to the Roman and through the Arabic medicine, it's finally got adopted in India. He is Hakim Ajmal Khan, who has the founder of the India College. In 18, it's before independence, 1870. Which is the body which is governing this under the Ministry of Health and Family Welfare. Ayurveda, you are well aware, U stands for Unani, S for Siddha and H for Homeopathy. Now I'm coming to the second part of my presentation, which deals with Unani, the concepts and fundamentals of Unani medicine. Tib is the Urdu word for medical science. So Tibbiya College means it means medical college, Tibbiya College. Tib stands for medicine. So Tibbi Unani is Unani system of medicine. As I said, Unani medicine is based on Hippocratic's four-humor theory. It is in Urdu called Nazariya-e-Ikhlat-e-Arba. It's a very difficult name. It is Urdu and Arabic. According to Hippocrates, who is the founder of Unani medicine, health is harmony of humors, nothing else. Harmony of humors. There are four kinds or types of humor in our body, which is called as blood, phlegm, yellow bile, and black bile. Now this is the basic foundation of Unani medicine, and this is how it is different, very very different than Ayurveda. See, these four humors are related with the four elements, which is earth, air, fire and water. Like blood, which represents the element air, its quality, blood quality is warm and moist. So the character, the predominance of any one of the humor in the body determines the temperament of that particular person. So according to Unani medicine, each of us has any one of these temperament, which is a basic temperament. Like we have the person who is having the humor blood, It's the character. He will be very optimistic, courageous, hopeful. The person who is having predominance of phlegm, he will be phlegmatic temperament. He will be very calm, unemotional. Yellow bile person, he is very short tempered. And the black bile, who is called melancholic, he is the one who is comes under the category of philosophers and thinkers. Of all these four humors is very important, both in quality. Four. Question answer will be deal in the last. These humors should be balanced both qualitatively and in quality and in quantity, both. This is the basic wisdom of Unani medicine, that just you have to have a balanced humor in your body. And Unani deal with the concept that if somebody is having, we have divided the diseases into according to these humors. Like if somebody is suffering from any ailment due to excess
of the humor in his body like yellow bile. So which is dry and warm. So we try to treat this disease with the herbs who are having the temperament of opposite, like who are moist and which are cold in their temperament. According to Unani system of medicine, every fruit, every food you have, it's also having one basic temperament. जैसे कि हम लोग बोलते हैं कि अगर आपका मिजाज आपने ये वर्ड सुना होगा, ये बहुत कॉमन वर्ड है. यूनानी में मिजाज को बहुत ज्यादा अहमियत है. हमारे नजदीक हम जो भी गिजाओं का इस्तेमाल करते हैं उसका भी एक पर्टिकुलर एक मिजाज होता है, एक टेम्परामेंट होता है. अगर कोई इंसान जो बहुत ज्यादा गर्म मिजाज है, जो सफरावी मिजाज रखता है, उसको हम ऐसी अद्वियात, ऐसी दवाइयां और गिजा, यानी उर्दू में गिजा यानी फूड, उनको हम ऐसी एडवाइस करते हैं जिसके अंदर अपोजिट उसकी तासीर हो. तासीर का नाम भी सुना होगा आप लोगों ने. उर्दू में एक और वर्ड है तासीर. तासीर यानी वो गर्म है, यानी आपकी बॉडी में जाने के बाद वो क्या पैदा करता है, क्या वो हीट पैदा करता है, क्या वो मॉइस्टनेस पैदा करता है. इट्स डिपेंड अपॉन दैट कि उसकी तासीर क्या है. नो, इट्स नॉट डेंसिटी. It's different than that. Now, Unani में there are diagnosis. Unani में diagnosis कैसे करते हैं? सबसे पहले we have the journal examination of the body, जिसकी मदद से हम ये पता करते हैं कि what is the basic temperament of this person. क्योंकि कुछ बीमारियां हैं जो एक particular temperament के लोगों को बहुत ज्यादा common होती हैं. Like जो बूढ़े लोग हैं, जो ओल्ड पीपल, देर इज एक्सेस ऑफ द फ्लेम इन द बॉडी, सो दे आर मोर प्रोन टू डेवलप द डिसीज विच इज ड्यू टू एक्सेस ऑफ द फ्लेम इन द बॉडी. नाउ द डायग्नोसिस. यूनानी मेडिसिन प्रैक्टिशनर्स को हकीम कहा जाता है. अब हकीम ये बहुत बड़ा वर्ड है अपने अंदर. हकीम का वर्ड जो है वो निकला है हिकमत से. और हिकमत कहते हैं, यू नो द पर्सन, हकीम मीन्स द हिकमत मीन्स विजडम. अ पर्सन हु इज हैविंग नॉलेज ऑफ अ मल्टीपल रेंज ऑफ सब्जेक्ट्स विच स्टार्ट फ्रॉम फिलोसफी, बेसिक साइंस, केमिस्ट्री, एस्ट्रोलॉजी एंड सो ऑन. हकीम मीन्स अ वाइस मैन. तो यूनानी के जो प्रैक्टिशनर्स हैं इनको हम हकीम कहते हैं. और जब आप किसी हकीम के पास जाते हैं तो वो बहुत एक बदकिस्मती की बात है कि आज हमारे बीच ऐसे हकीम नहीं रहे. लेकिन हमें पढ़ाया गया है कि नब्बाज हकीम हुआ करते थे. नब्बाज, हाँ, ये बहुत एक, हाँ, दिस इज वेरी कॉमन. हाँ, नब्बाज हकीम कहा जाता है. इज नब्स, नब्स जो नाड़ी बोलते हैं आयुर्वेदा में, नाड़ी परीक्षण. तो बिल्कुल उसी तरह से हमारी जो ह्यूमर थियरी है, जो इखलाते अरबा का कंसेप्ट है, हिप्पोक्रेटिक की जो ह्यूमर थियरी है, उसके हिसाब से ये नब्स का एग्जामिनेशन किया करते थे वो हकीम. और बताया करते थे कि विच पर्टिकुलर ऑर्गन is suffering from which kind of disturbed ailment, disturbed humor. वो साइट बता दिया करते थे कि आपके जिगर में सफराइयत बढ़ गई है. The organ and the responsible humor which is causing that ailment. Then we journal examination, urine examination and stool examination. और उसके ऊपर से बीमारियों को पहचाना जाता है. जर्नल, मैंने कहा जर्नल एग्जामिनेशन, जो वो लोग सिर्फ
पेशेंट को बोलते थे कि आप लेकर आइए और हमने ऐसे सुने हैं किताबों में किससे के वो सिर्फ कारूरा बोलते हैं उर्दू में इसको पेशाब को वो मरीज जो है वो लेकर आता था और हकीम साहब को जब वो अपना पेशाब दिखाता था तो हकीम साहब उस पेशाब से उसे ये भी बता देते थे कि आपने कल रात में क्या खाया है तो ये सब जो चार्म है यूनानी मेडिसिन के अनफॉर्चुनेटली हम आज इतने आगे बढ़ गए हैं सारी ऑल्टरनेटिव मेडिसिन आगे बढ़ गई है आज आपने नाम सुना होगा इलेक्ट्रिक मेडिसिन नेचुरोपैथी प्राणिक हीलिंग अरोमा थेरेपी ये सब बहुत नई मेडिसिन है और यूनानी मेडिसिन अनफॉर्चुनेटली जो 5000 इयर्स ओल्ड विजडम ऑफ हीलिंग है जिसकी अपनी एक आइडेंटिटी है लोग इसको मर्ज कर देते हैं आयुर्वेदा से बिकॉज दे आर नॉट अवेयर कि ये मेडिसिन जो भारत में मुगलों द्वारा आई है इसकी एक अपनी अलग पहचान है ये जो स्टार्ट हुई है ये वेस्टर्न मेडिसिन है और ये बहुत अरसे तक जो वेस्टर्न कंट्रीज है वहां पर इसी के जो कंसेप्ट है ह्यूमर कंसेप्ट को फॉलो करके डिसीज को ट्रीट किया जाता रहा है और इसके जो स्कॉलर्स है जिनको मैंने अभी आपसे इंट्रोड्यूस करवाया हीरोफिलस इरिस इस्त्रातुल आप ये गूगल में जाकर भी देख सकते हैं कि इन लोगों ने कैसे उस जमाने में जब आज पोस्टमार्टम को देखकर हम करते हैं सीखते हैं एनाटॉमी लेकिन उस जमाने में जब अलाउड नहीं था ग्रीस में अलाउड नहीं था कि आप किसी डेड बॉडी को एग्जामिन करें तो वो स्कॉलर्स उस वक्त इतने ज्यादा एंथुजियास्टिक थे मेडिसिन को सीखने के लिए कि वो मुर्दों को गार्ड जो बरीड है उनको उखाड़ कर मुर्दों को ये लोग सीखने के लिए प्रैक्टिस करते थे और उन्होंने वो अपने जो ऑब्जर्वेशन है उनको बुक्स में लिखा जो कि बेस बना एनाटॉमी का एनाटॉमी और फिजियोलॉजी का यस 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 बट आई एम टॉकिंग अबाउट कि उनका जो कॉन्ट्रीब्यूशन था आज हम उन सबको भूल गए हैं यूनानी की सबसे बड़ी बदकिस्मती यही रही है कि इसको लोगों ने एक खास पर्टिकुलर कम्युनिटी के साथ जोड़ दिया जैसे मैंने अभी आपको बताया कि बेसिकली इट वॉज ग्रीस ये जो पूरा जो विजडम ऑफ यूनानी मेडिसिन जो हीलिंग आर्ट है ये आया है ग्रीस से और इसको जैसे कि एक किसी ने पौधा होता है जो जिसका बीज बोया गया ग्रीस में और उसको पानी वगैरह डाल के परवान चढ़ाया मिडिल ईस्ट के स्कॉलर्स ने ईरान और इराक के जो स्कॉलर्स जिनके बारे में एविसेना अल्बुकासिस अल राजी इनके बारे में भी आप गूगल में इंटरनेट पर पढ़ सकते हैं और इनका कॉन्ट्रीब्यूशन टू द मेडिकल साइंस इज अनफॉरगॉटेबल आई वॉज अमेज्ड टू रीड अबाउट दीज ग्रेट स्कॉलर्स बट इट इज वेरी अनफॉर्चुनेट दैट यूनानी मेडिसिन को आज दुनिया जानती नहीं है और इंडिया ये बहुत ज्यादा हमारी खुशकिस्मती है कि यूनानी मेडिसिन जिसको इंडिया ने अडॉप्ट किया है हमारे इंडिया में 40 कॉलेजेस हैं अंडर ग्रेजुएट एंड पोस्ट ग्रेजुएट तो इस तरह से यूनानी खुशकिस्मत है कि इंडिया जैसी सरजमीन पर इसको मौका मिला अपनी पहचान बनाने का और किस तरह से मैंने बताया आपको क्योंकि जब इस्लाम एम्पायर बढ़ा अभी आपने हिस्ट्री ऑफ यूनानी मेडिसिन में देखा होगा कि जब रोम पर इस्लामिक स्कॉलर्स ने उसको फतेह किया रोम को कॉन्गर किया तो उस वक्त इन लोगों ने इस बेसिक जो लैटिन में और ग्रीस में इनका लिटरेचर था इसको ट्रांसलेट करके पर्शियन और अरेबिक में कर दिया अब पर्शियन और अरेबिक ऐसी लैंग्वेज है जो कि इस्लाम से जुड़ती है अब आप पर्शियन जानते हैं तो आपको उर्दू जानना बहुत आसान होता है क्योंकि अरेबिक और उर्दू और पर्शियन के अल्फाबेट्स जो है वो सेम है तो